एवरीवन, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बढ़िया होंगे। सो आज मैं अपने ब्लॉगिंग की स्टार्टिंग कर रही हूँ इवनिंग से। तो मैं अभी जा रही हूँ मंदिर, और मंदिर से आने के बाद जाना है हमको इंगेजमेंट में, जो कि है नाइट की इंगेजमेंट, और वो आ रखे है गढ़वाल से। तो आज फर्स्ट टाइम ऐसा है कि हमारे गांव में नाइट की इंगेजमेंट हो रही है। तो बने रहिए मेरे साथ वीडियो में, और दिखाती हूँ आपको इंगेजमेंट सेरेमनी कैसी रहती है। तो दोस्तों, मैं आ चुकी हूँ मंदिर से घर, और अभी हम जा रहे हैं इंगेजमेंट में, जो कि लड़के लोग आए हैं गढ़वाल से। और आज फर्स्ट टाइम ऐसा है कि हमारे गांव में नाइट की इंगेजमेंट है। तो मैं भी काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हूँ देखने के लिए गढ़वाल में कैसे रहते हैं इंगेजमेंट। और आप भी मेरे साथ वीडियो में बने रहें, तो दिखाती हूँ आपको मैं सीधे इंगेजमेंट के। इतने सारे हैं, जा रहे हैं हम इंगेजमेंट में। हेलो हेलो। तो हम पहुँच चुके हैं लोकेशन पे। घर को इंगेजमेंट हो चुकी है, तो हम जाने लगे घर को। हमारे इधर से कोई नहीं है, हम दो ही हैं बस। अब जाते हैं घर को, अकेले हैं।